12 इंची का बेस है। इसका तार जोड़ेंगे, ये वाला तार टूटा हुआ, दोनों ही नहीं लगाएंगे, दिखाते हैं। इस तरीके से आराम से आप रखते हो इसको। खोल लिया है, टाँके लगाते हैं इसमें। स्पीकर कंप्लीट कर चुका है, तार वगैरह ने डाल दिए हैं, बजा के दिखाते हैं। ठीक है, आवाज़ तो ठीक है, एकदम बढ़िया।